व्यूवर्स, उम्मीद करता हूँ आप ठीक होंगे, आपके बर्ड्स भी ठीक होंगे। मैं नवीद और आप सब देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। तो आज फिर हम आए हैं संडे बर्ड्स मार्केट में। माशाल्लाह आप रशकश देख रहे हैं, सर्दी का महीना है, जनवरी चल रही है, लेकिन माशाल्लाह बर्ड्स मार्केट अपने अरूज में। तो वीडियो देखने से पहले हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें, ताकि हम इस तरह की और अच्छी वीडियो आप सब तक, दोस्तों तक पहुँचा सकें। अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है भाई, ठीक हो? बताओ ये कौन से बर्ड्स लेकर आए हो भैया? लाए शिकरबाज लाए सर। अच्छा, कितने का दे रहे हो भाई? दाना 6000 रुपये लगा। अच्छा, तो इसको खाने में क्या क्या देते हो इसको बस मुर्गी का गर्दा दे, कलेजी दे। अच्छा, तो मोबाइल नंबर बताओ अगर कोई दोस्त रब्ता करता है आपसे। मोबाइल नहीं है सर। अच्छा, बगैर नंबर हो। तो फिर कैसे रब्ता करेंगे लोग आपसे? अच्छा, तो भाई हमारे साथ आप लोग कांटेक्ट करें, अगर इनसे रब्ता करना है तो फिर ये हम आपको दिलवा सकते हैं। यहाँ पे संडे बर्ड्स मार्केट ही आते हैं, तो ये बेच रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम। उमर भाई क्या हाल है, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है। बताएं उमर भाई कौन से कॉकटेल लाए हो? ये एक वाइट कॉकटेल का पेयर है, एक जो है ग्रे कॉकटेल का पेयर है। तो इनकी क्या प्राइस रखी है आपने उमर भाई? इनकी प्राइस रखी हुई है, ये इसकी ग्रे वाले की 4000 रखी हुई है और दूसरे की 5000, वाइट की 5000। दोनों पेयर है, ब्रीडर है। अच्छा, मोबाइल नंबर बताएं अगर मोबाइल नंबर 031559888687। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है भाई, ठीक हो? खैरियत से, ठीक ठाक। बताओ कौन सा लाए हो आज पहाड़ी पैरेट? मेल है जी। अंडर साइज में। अच्छा, ये आपको मिल जाएगा 18000 रुपये का। तो इसकी एज क्या है? 1 साल से थोड़ा ज़्यादा है, अभी इसका गानी भी आ रहा है। अच्छा, मोबाइल नंबर बताओ अगर कोई रब्ता करता है आपसे। 0348 478 12869। दोबारा एक बार बता लो, मसला नहीं। 0348 47 12869। क्या हाल है कैमरा भाई, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। कॉकटेल की फ़ीमेल है, ब्रीडर दोनों ब्रीडर फीमेल्स है। वो कुरिश में है, 1500 रुपये की मिलेगी। ये साफ़ है, ब्रीडर फीमेल है। ये जो है आपको 3500 रुपये की मिलेगी। येलो फेस पाइड में है। और इसके अलावा क्या लाए भाई? रा का मेल और फीमेल है, जोड़ा 40000 रुपये। दाना पर पीस जो है वो इसका मिलेगा आपको 22000 रुपये। ये 22 है जी, हैंड टाइम भी है। और इस टाइम मीठू बोलना, इन लोगों ने टोकिंग करना सीख लिया। इनकी एज क्या है? एज जो है वो 7 मंथ प्लस है। अच्छा, तो डिस्काउंट क्या हो जाएगा अगर कोई भाई आपसे लेना चाहे? तो फीमेल का फिर फुल एंड फाइनल आपके लिए 20 हो जाएगा, मेल का 22 हो जाएगा अगर पर पीस लेता है। अगर कोई जोड़ा उठाएगा तो उसके लिए फिर जो है वो जोड़ा 40000 रुपये का हो जाएगा। तो अपना कॉन्टैक्ट नंबर बताएं अगर कोई भाई रब्ता करता है कॉन्टैक्ट आपसे। नंबर है मेरा 0301 511 3556, लोकेशन नवाखिली बाईपास। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है भाई, ठीक हो? तो बताएं कौन सा कॉकटेल लेकर आए हो? कॉकटेल का ये रेट है 2000 रुपये। अच्छा, और नीचे ओपल जावा है और वो सिल्वर है, फोम जावा है, अल्बानो रेडाइज है, ओपल भी रेडाइज है। अल्बानो रेडाइज 2500 रुपये का, ओपल भी 2500 रुपये का। और फोम पट्टे अभी तक फिलहाल वो 2000 रुपये का। ग्रोमो है इधर नीचे, ग्रोमो है 2500 रुपये का। किंग एक नर मेल है, वो भी 2000। इधर भी ओपल है रेडाइज में, वो भी 2500 रुपये का जोड़ा है। इसके अलावा क्या लाए? फिर इसके अलावा लबड़ है, लबड़ 3000 रुपये का जोड़ा है। अंडे भी डाला हुआ इसने। और इधर और क्रीमिनो मिक्स है, इधर भी 2500 रुपये का जोड़ा है। इधर फोम जावा है, ये भी 2500 रुपये का। इधर मेना है बाथों वाला, बातें करता है, ये भी 5000 रुपये का। उधर ऑस्ट्रेलियन है, ऑस्ट्रेलियन 1000 रुपये का जोड़ा है। अपना मोबाइल नंबर बताओ अगर कोई रब्ता करता है। 0316 27 28 19 7। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है भाई, ठीक हो? ठीक ठाक। क्या लाए हो आज भाई? ये एक जोड़ा वाइट जावा है, एक उग्रोमो का जोड़ा है। तो ये क्या प्राइस है? उग्रोमो दोनों फीमेल है, 3500 रुपये के अच्छा, फाइनल। ये तो सिंगल फैक्टर में। सिंगल में तो 3500 के, डबल में होता तो 8000 रुपये। अच्छा, तो जावा 1500 रुपये। मोबाइल नंबर बताओ अगर कोई रब्ता करे। 03320775583, लोकेशन कोयटा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। नबी भाई रज़ा भाई क्या हाल है, ठीक है? तो यहाँ से शुरू करते हैं, बताएं क्या लेकर आए हैं? रज़ा भाई? येलो चेस्ट और ब्लू की स्प्लिट इनो है कन्फर्म। ये 2500 रुपये का जोड़ा। ये अंडर साइज का जोड़ा है किंग क्रास में, ये 2000 रुपये का। ये रेड आइज में मेल अंडर साइज में, फीमेल नॉर्मल है, 1500 रुपये का जोड़ा है। एक फिंच नॉर्मल जेब्रा फिंच का जोड़ा है 800 रुपये का।
और ये सादा ऑस्ट्रेलियन है, बड़े जोड़े 900 रुपये का जोड़ा है। ऊपर वाला रेड आइज है 1200 रुपये का जोड़ा। किंग का मेल है 1800-1500 रुपये का दाना है। गोरोमो का मेल है 1800 रुपये का। जेब्रा में किंग साइज़ में म्यूटेशन में 1000 रुपया 1200-1500 रुपये का जोड़ा है। ऑस्ट्रेलियन में किंग का जोड़ा है 3000 रुपये का। रेड आइज में किंग क्रॉस का मेल है सादा फीमेल के साथ 2000 रुपये का। नीचे फोन जावा ओपन जावा के साथ जोड़ा है 3000 रुपये का। ग्रे जावा 1300 रुपये का। पाइट डव रेड पाइट डव है 2000 रुपये का जोड़ा। कॉकटेल फीमेल है, कन्फर्म ब्रीडर फीमेल है 2500 रुपये का। अंडे भी दिए, अंडे भी लाया हुआ है। 4 अंडे दिए थे, 2 ख़राब हो गए थे, 2 अंडे लाए। मेल भी था, मेल सर्दी की वजह से एक्सपायर हो गया। सायरा एक कन्फर्म मेल है, हल्कल का स्टार्ट भी है 2500 रुपये का। गुलसर है, हल्कल का स्टार्ट है 1200 रुपये का। बस आज नहीं लाए था नवीद भाई। मेरा कॉन्टेक्ट नंबर है 0301 37 04 663। नाम अली रज़ा, लोकेशन अलमदार रोड का। भाई ये बहुत प्यारी फीमेल है, मेल एक्सपायर हुआ है। जिसको चाहिए ब्रीडर फीमेल, तैयार फीमेल है, अली रज़ा भाई से रब्ता करे और फ़ौरन उठाए ब्रीड ले इससे। क्या हाल है भाई, ठीक हो आप? बताओ कौन सायरा लेकर आए भाई आज? ये सायरा सादा है लेकिन माशाल्लाह घर का सायरा है, अपना पाला हुआ है। अच्छा, तो बच्चा सा था, बड़ा ज़बरदस्त जो है, इसको मेरे बड़ी नाज से पाला हुआ है। अच्छा दाना है, ज़बरदस्त। तो ये स्टार्ट है? बिल्कुल स्टार्ट दाना है। और एक जो भी देखेगा, मतलब शौकी बंदा जो भी देखेगा वो एक नज़र में पहचानेगा कि यार वाकई इसका फूल देखो माशाल्लाह से कुरेज दिया हुआ है, बेहतरीन कंडीशन है इसकी। तो क्या प्राइस रखी है इसकी? प्राइस इसकी 8000 पिंजरे समेत 9000। अच्छा, स्टार दाना है। ये देखें व्यूअर्स, बहुत ज़बरदस्त पिंजरा और बहुत प्यारा सायरा है। तो कांटेक्ट नंबर बताएं अगर कोई दोस्त रब्ता करते हैं आपसे। 0312 858085। बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है भाई, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह। तो बताएं, इनो कॉकटेल लेकर आए हैं। ये कॉकटेल है, पियर बने हुए बिल्कुल कंफर्म है और इंशाल्लाह ब्रीड के लिए रेडी भी है। अच्छा, आपको 7000 रुपये का पियर मिल जाएगा रेड आइज में। इनकी एज कितनी होगी? एज अभी तकरीबन मतलब इसकी एज रेडी पूरी हो गई, रेडी टू फर्स्ट ब्रीड है। तो कांटेक्ट नंबर बताएं अगर कोई रब्ता करते हैं आपसे। 0315 8289 770। इसके अलावा कुछ है आपके पास? जी, लव बर्ड्स भी पड़े हुए हैं मेरे पास और ऑस्ट्रेलियन रेड आइज में वाइट कलर, सिर्फ वाइट कलर में मेरे पास पड़े हुए हैं। वो 1500 रुपये का पियर मिल जाएगा किसी को। ठीक, बहुत मेहरबानी। अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है भाई, ठीक हो? खैरियत से? बताएं कौन से लव बर्ड लेकर आए आज? ये ब्लैक मास्क है जी, 2500 रुपये का पेयर है। अच्छा, हाँ, वो ब्लू ऑफलाइन है, ब्रीडर पेयर है। ये भी 2500 रुपये का पेयर है। मोबाइल नंबर बताएं अगर कोई रब्ता करता है आपसे। 0315 8955 बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम। क्या हाल है भाई, ठीक हो? भाई ठीक ठाक। बताओ क्या लाए आज भाई आप? ये फिंच लाए भाई हम। अच्छा, तो इसमें किंग साइज भी है, नॉर्मल भी है। क्या कीमत है इनकी? इन लोग का 2000 रुपये जोड़ा है। किंग अच्छा, साइज। 2000 जोड़ा है। मोबाइल नंबर बताओ अगर कोई रब्ता मोबाइल करता नहीं है सर, मोबाइल नहीं है बिल्कुल। भाई। ये हर इतवार को इस मार्केट में आते हैं भाई हमारे, तो इससे रब्ता करें। बहुत प्यारे फिंचेस लाए हैं और माशाल्लाह बहुत अच्छे साइज़ में फिंचेस। ये क्या लेकर आए भाई? ये भाई एक महीना लाए और अच्छा। जल भी है इसमें मशहूर। अच्छा, और अपना 2 लुंडा जल है। तो इनकी क्या प्राइस रखी है आप? ये सारा 3000 के, बाकी 1500 रुपये दाना है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है भाई, ठीक हो? कैसा है मेहरबानी? बताओ कौन सी कनेरी लाए हो भाई आज आप? ये कौन से कनेरी लाए भाई? कौन से कनेरी? पीला कलर का, ये दोनों फीमेल है। अच्छा, जी, ये 4-4 हज़ार रुपये का मिल जाएगा। बाकी जो है ये सायरा है, अच्छा, ये पुराना सायरा है, मेल है। अच्छा, ये जो है स्टार्ट है? स्टार्ट है बिल्कुल। तो इसकी क्या कीमत रखी इसका है? जो है केज के साथ मिल जाएगा 5000 रुपये का विद केज। और इसके अलावा क्या क्या लाए हो भाई? और दो दाने जो है कनेरी और सायरा की रात से है इनमें, वो जो है 5-5 हज़ार रुपये का। बाकी 2 दाने सायरे है, वो 3-3 हज़ार रुपये का। ये जो है केज के साथ मिल जाएगा, ये एक मेल है। अच्छा, ये 1500 रुपये का। और ये जो है अबलग कनेरी है, जी। ये मिल जाएगा 5000 रुपये का, मेल है। अच्छा, और वो जो है कोबरा की रस कनेरी है, वो मिल जाएगा, वो ढाई महीने के, 2 महीने के। वो जो है आपको मिल जाएगा 5000 रुपये, वो भी मेल है।
ऑस्ट्रेलियन ऑस्ट्रेलियन 1500 का जोड़ी है। मोबाइल नंबर बताओ अगर फिर रब्ता करते हैं। 334 24 77 101। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। शोएब भाई क्या हाल है, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह खैर। बताओ भाई कौन कौन से फिंचेस लाए आज? जिसमें हाफ ऑरेंज है, फुल ऑरेंज है। ये जो है हाफ जो है 1500 रुपये के, फुल जो है वो 7000 रुपये के, और इसमें कुछ मिक्स है, ब्लैक प्रेस्ट हो गया, सारे मिक्स है। ये जो है 950 रुपये का पेयर है, और नीचे फोम जावा है, ओपल जावा है, ये जो है 2000 रुपये का पेयर है। और एक ये कोने में जो है ग्रे पेस्टल की फ़ीमेल है, वो जो है 7000 रुपये का है। और नीचे सारे रेड आइज है बजरी, ये जो है 1200 रुपये का पेयर है। और ये कुछ मिक्स बजरी है, ये 950 रुपये का पेयर है। मोबाइल नंबर बताएं अगर कोई आपसे रब्ता करता है। 0312 82 20 907। इसके अलावा क्या क्या भाई आपके पास शोएब भाई? इसके अलावा कनीरी हो गया है, फुल ऑरेंज घर में पड़े हुए हैं, और बस यही है भाई। हमारे शोएब भाई बहुत ज़बरदस्त बर्ड्स लाते हैं और माशाल्लाह इनके घर में भी अच्छे अच्छे बर्ड्स पड़े हैं। किसी दोस्त ने रब्ता करना है, अगर शौक़ करना है तो वो शोएब भाई से लाजमी रब्ता करें। बहुत शुक्रिया। कॉन्टैक्ट नंबर बताओ। कॉन्टैक्ट नंबर 0312 82 20 907। नाम मोहम्मद शोएब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है भाई, ठीक हो? शुक्र है अल्हम्दुलिल्लाह। बताओ क्या क्या लेकर आए भाई? स्टेडियम में क्यों लाया हूँ, जावा लाया हूँ, एक पिंच है, डव है, और एक बड़े वाले गुगू है। इनकी प्राइस क्या रखी है? ऑस्ट्रेलियन 1000 रुपये, जावा 1000, डव 1500, डव 1000, तो बड़े वाले गुगू 1500। और ये एक ग्रीन पैरेट ये कितने का दे रहे हैं? 3.5 है। मोबाइल नंबर बताओ अगर कोई रब्ता करता है। 0370 23 47 955। वीवर्स ऑफिस बर्ड शॉप कासी रोड पे वाक़ है। कासिम भाई की दुकान है, तो यहाँ पे बहुत ज़बरदस्त कनेरीज आए हैं। तो मैं और हमारे नोमान भाई साथ आए हैं दोनों मिलकर। तो ये बहुत ही खूबसूरत कनेरी आए हैं यहाँ पर, अगर रेड फैक्टर में किसी दोस्त को अगर चाहिए तो वो हाफिज़ साहब का नंबर मैं शेयर कर दूँगा। बहुत बेहतरीन कनेरियाँ आई हैं, बाहर की लाट हैं और बहुत खूबसूरत कनेरियाँ हैं। और स्टार्ट कनेरियाँ भी अवेलेबल है, फीमेल्स भी इसमें अवेलेबल है। तो जिस दोस्त को अगर लेना है तो वो कांटेक्ट कर सकता है हाफिज़ साहब से। नहीं सही आ रहा है, सही आ रहा है, ज़बरदस्त वीडियो बना। ये हमारे ऑफिस साहब खड़े हैं सामने। किसी को अगर कनेरी लेना हो उनकी शॉप पे विज़िट कर सकते हैं। वीवर्स, सर्दी के बावजूद बहुत ज़बरदस्त मार्केट लगी थी। आप जैसे जानते हैं कि कोयटा में बहुत शदीद सर्दी है, तो ये मार्केट की सूरत हाल है। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिएगा। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि हम इस तरह की अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए बना सकें। बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।